मनोड़ा सी साइट पर कंस्ट्रक्शन का काम जारी है, जिसकी अपडेट रिपोर्ट से हम आपको आगाह कर रहे हैं। समुंदर का नज़ारा करने के लिए पिकेट नुमा पॉइंट्स बनाए गए हैं, जिनको आप इस वीडियो में देख सकते हैं, जहां खड़े होकर या बैठकर समुंदर की लहरों का मंजर देखा जा सकता है। गुज़श्ता 1 साल से इस प्रोजेक्ट पर काम जारी है, जो ताहाल तमीर के मराहिल में है। मनोड़ा एक किला के तौर पर सन 1970 में ब्रिटिश गवर्नमेंट ने बनाया। इसके बाद पाकिस्तान नेवी ने इसके फ़राइज़ संभाले। एक जज़ीरा होने के नाते ये अवाम की ख़ास तवज्जो का हामिल है, जहाँ पर ज़्यादातर लोग बोट्स के ज़रिए या फिर बाई रोड आते हैं। ताहम विज़िटर इस सफ़र को भी इंजॉय करते हैं। मनोड़ा कराची से मुल्हक़ा एक जज़ीरा है, जो 12 किलोमीटर रोड के ज़रिए कराची के साथ मिलाया गया है। आइए इस कंस्ट्रक्शन के वर्क को देखते हैं।